जानलेवा कफ सिरप वाली जानकारी दे रहे हैं और उस व्यवस्था से सवाल पूछ रहे हैं जो कफ सिरप वाले संकट पर रिपोर्ट वाला गेम खेल रही थी। लेकिन अब रिपोर्ट आ चुकी है, अब सब कुछ साफ हो चुका है। पता चल गया है कि मध्य प्रदेश में 11 बच्चों की मौत की वजह कफ सिरप है। आप इस वक्त स्क्रीन पर जिस कफ सिरप की शीशी देख रहे हैं, यही वो जहरीला कफ सिरप है जिसने बच्चों की खांसी खत्म करने की बजाय उनकी जिंदगी खत्म कर दी। इस कफ सिरप का नाम है कोलड्रिफ। आज हर माता पिता को इस खतरे से सावधान हो जाने की जरूरत है। दरअसल मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में पहला संदिग्ध मामला 24 अगस्त को आया था। पहली मौत 7 सितंबर को हुई थी। इसके बाद से 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। आशंका पहले से ही थी कि ये मौत कफ सिरप की वजह से हो रही है, लेकिन रिपोर्ट के बाद अब ये साफ हो गया है कि कफ सिरप में जहरीले केमिकल की मिलावट है।